हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम जानेंगे एजिथ्रोमाइसिन के बारे में। एजिथ्रोमाइसिन क्या है, एजिथ्रोमाइसिन क्या काम करती है, एजिथ्रोमाइसिन के साइड इफेक्ट्स क्या हैं। एजिथ्रोमाइसिन एक एंटीबायोटिक दवा है जो आपको काफ़ी सारे नामों से आसानी से मेडिकल में मिल जाएगी, जैसे एजी हो गई, एजीमाइसिन हो गई, एजिथ्रायल हो गई, एजोन हो गई, एजेक्स हो गई। ऐसे नामों से आपको मेडिकल पर काफ़ी आराम से मिल जाएगी। एजिथ्रोमाइसिन के क्या काम है, चलिए जानते हैं इस वीडियो में। एजिथ्रोमाइसिन एक एंटीबायोटिक दवा है जो बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण का इलाज करती है, जैसे कि सर्दी, नज़ला, खांसी, चेस्ट में होने वाला इन्फेक्शन, नाक में होने वाला इन्फेक्शन, कान में होने वाला इन्फेक्शन। इन सभी को इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए हम एजिथ्रोमाइसिन का इस्तेमाल करते हैं। ये सभी ये एजिथ्रोमाइसिन के काम थे। अब जानते हैं एजिथ्रोमाइसिन के साइड इफेक्ट्स क्या है। एजिथ्रोमाइसिन के साइड इफेक्ट्स हैं जैसे आपको दस्त हो सकते हैं, उल्टी हो सकती है, स्किन में एलर्जी हो सकती है, पेट में दर्द, पेशाब में जलन हो सकती है।